जो केजेस में बकरा रहेगा, भले वो अंडू हो या देसी हो, जो अच्छा। केजेस में रहेगा वो 3,700। जो खूटे पे एक्सोटिक रहेगा वो 3,700। हाँ। जो ओपन बाड़े में रहेगा, जैसा ओपन बाड़े में खुले में पलते हैं, वो 3,200। 1,000 रुपये वैक्सीनेशन चार्जेस है। जी। जो जिसकी वैलिडिटी है 31 मई 2026। उसके बाद में भी आपको कंटिन्यू करना है तो वो आपको 1,000 बढ़ा के देना पड़ेगा वैक्सीनेशन चार्जेस। तो दोस्तों आरके गोट फार्म आपको मैं दिखा दूं, माशाल्लाह जगह देखो आप, पूरी खुली जगह है अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बड़ी जगह है। अभी आपको मेरे ख्याल में यहाँ पे 15 कितना है, 16-17 तक है क्या? हाँ 17 तक है बाड़े, और फिर पीछे 90 प्लस भी है। टोटल 22 बाड़े हैं अपने पास। 22 बाड़े हैं। और इसके बाद में भी इस टाइप में ऐसा है कि ये ओपन जगह मैंने यहाँ पर रखा हुआ हूँ। ये ओपन जगह इसलिए रखा हूँ कि आप फार्म पे आओ तो फार्म पे आने का वो मजा लगे। आप बकरों को आप जगह जगह पे देखो, खूटे दिखेंगे आपको, यहाँ पर खूटे, वहाँ पर खूटे, वहाँ पर खूटे। ये ऑलमोस्ट जगह जगह पे खूटे कि आप आओ और अपने बकरे को बांधो, या वो प्लेइंग एरिया है उसमें खोलो, बकरे के साथ में मस्ती करो, मार खाओ, इंजर्ड होके घर पे जाओ और हम सिर्फ दूर से वहाँ से मजा देखेंगे।